अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, एक साथ मैं मौजूद हूँ। ये वाटर पंप की चुरंगी है। वाटर पंप मोटरसाइकिल मार्केट है। वाटर पंप मोटरसाइकिल मार्केट फेडरल बी एरिया ब्लॉक 14। और यहाँ पर आपको मैं मोटरसाइकिल की शॉप्स का मोटरसाइकिल की मार्केट का रिव्यू करवाऊँगा। ईद के दिन है। ईद के दिनों में बहुत सी शॉप्स जो हैं वो बंद हैं और बहुत कम शॉप्स हैं जो खुली हुई हैं, लेकिन ईद के 2-3 दिन के बाद ये सारी पूरी मार्केट जो है वो खुल जाएगी। तो लोकेशन इसकी ये है कि वाटर पंप मेन चुरंगी पे है। मेन चुरंगी के साथ ये पीएसओ का पंप है। पीएसओ के पंप वाली गली में ये बराबर में इमरान लस्सी हाउस है। इसके अलावा ये काठेवाड़ी छोले वाले हैं, काठेवाड़ी छोले है। और इसके बराबर में ये इमरान मिल्क कॉर्नर, और इसके बराबर में ये मुहाफिज हेलमेट है। अस्सलाम वालेकुम सर। सर आपका नाम? बशारत। बशारत भाई, दुकान का नाम और मुकम्मल एड्रेस यहाँ का बता दीजिएगा। मुहाफिज A to Z है बाइक का नाम, दुकान का नाम। A to Z दुकान का नाम है। मुहाफिज हेलमेट, ब्लॉक 14 FB एरिया। फ्रीज स्क्वायर का ये कॉर्नर है। इमरान लस्सी वाला भी है, मशहूर लस्सी वाला है यहाँ पर। इसके सामने काठवाड़ी छोड़ी वाला है और उसके बिल्कुल सामने आपकी ये बराबर में दुकान है आपकी, A to Z के नाम से है। आपके पास सर स्पेयर पार्ट्स के हवाले से क्या क्या सामान होता है? बॉडी पार्ट्स भी हैं, शो आइटम भी हैं, इंजन पार्ट्स भी हैं। ठीक है। इसके अलावा हेलमेट्स वगैरह जो हैं वो स्पेशल है, मतलब आपके पास हेलमेट की पूरी वैरायटी है, पूरी वैरायटी है। बंद है, डबल पोर्शन है। ईद की वजह से वो पोर्शन अभी बंद है। ठीक है। A to Z जो आपके पास शो आइटम है ये अभी ओपन है दुकान। ठीक है। थोड़ा बहुत इनको डिस्काउंट देंगे, मतलब इनके रेट्स वगैरह क्या हैं? देखिए इन लाइटों पे फोकस दें, ये लाइटें ही चलती है ज़्यादा। ये हेडलाइट्स हैं सर, ये कौन सी ये बाइक 150 YBR की गार्ड्स वगैरह पे लगती हैं, स्पॉट्स लाइट हैं ये। जी जी, प्रोजेक्टर लाइट है। प्रोजेक्टर लाइट्स है। तो इनके रेट्स वगैरह सर कहाँ से शुरू हो रहे हैं? ये 1350 रुपये से स्टार्ट है, तकरीबन 5000 रुपये तक की लाइट है इसमें। ठीक है। इसके अलावा ये ऊपर हेडलाइट्स रखी हुई हैं। ऊपर जो लाइट्स हैं वो मुख्तलिफ हैं, प्लास्टिक बॉडी में है। इसके अलावा ऊपर जो लाइटें रखी हुई हैं वो लोकल में भी हैं, ओरिजिनल में भी हैं, शो आइटम में भी रखी हुई हैं। LED लाइट्स वगैरह भी हैं ये सब। ठीक है। इसके अलावा ये मीटर्स वगैरह भी रखे हुए हैं। जी, मीटर शो में फैंसी मीटर में आएगा ये। तो ये किसी भी मोटरसाइकिल में लगा सकते हैं, ये कोई मखसूस है? यूनिवर्सल मतलब होता है ये। किसी भी मोटरसाइकिल में लगा सकते हैं। ये सब यूनिवर्सल। तो इनके क्या रेट्स हैं? मीटर की रेट तकरीबन 950 रुपये से स्टार्ट है। जी जी। अच्छा। इसके अलावा ये हॉर्न रखा हुआ पीछे। जी, मोबाइल हॉर्न। ठीक है। ये कितने का है? 800 रुपये। तकरीबन 800 का है। इसके अलावा ये केस वगैरह रखे हुए हैं। जी, मीटर केस हैं। ठीक है। इसके अलावा ये नीचे रखे हुए ये रुपये हैं। ग्रेप्स वगैरह हैं। ये सेट कितने का है? 120 रुपये। 120 रुपये का है। ठीक है। इसके अलावा ये पीछे इंडिकेटर वगैरह रखे हुए हैं। वो तकरीबन 1000 रुपये से स्टार्ट है। जी जी। 4 पीस का। 4 पीस का पेयर है। ठीक है। इसके अलावा ये पीछे बैकलाइट्स यहाँ रखी हुई हैं इस तरफ। जी, इससे बैकलाइट है 160 वगैरह की, 125 की। ठीक है। इसके अलावा ये ऊपर ऑयल फिल्टर वगैरह रखे हुए हैं, हेडलाइट वगैरह रखी हुई हैं। अपना सर मोबाइल नंबर शेयर कर दीजिएगा यहाँ का। 0310 जी जी 111 जी जी 4857। 4857। इसके अलावा सर ये मशीन रखी हुई है, इसके ऊपर क्या काम होता है? ये कटिंग प्लॉटर है, नंबर प्लेट्स वगैरह बनवाने हो तो वो यहाँ से बन जाते हाउस हैं। नंबर की प्लेट, जी जी फैंसी स्टिकर। जी जी। ये मोटरसाइकिल की नंबर प्लेट सर कितने तक की बन जाती है फैंसी जो बनानी होती है? फैंसी तो तकरीबन अभी पाबंदी है तो बना नहीं रहे, वैसे 500 रुपये की बनती है। जी जी। अल्फ़ाबेट वाली नॉर्मल 300 रुपये की बनती है, सादी 100 रुपये की बनती है। अच्छा अच्छा। तमाम वैराइटीज़ आप बनाते हैं मतलब? तमाम वैरायटी होती ठीक है। इसके अलावा आपके पास ये यहाँ पर क्या मैकेनिक हज़रात भी होते हैं, मतलब मैकेनिक बाइक्स वगैरह का काम करने के लिए? अच्छा। मार्केट के बारे से बताएं कि मार्केट में किस तरह का मतलब ये मार्केट है। तो इसमें 70 125 ये होंडा का मतलब जितना भी काम है वो ऑल A to Z, मतलब तमाम जितना वर्क है वो कम्प्लीटली हो जाता है। मतलब जी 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 जी। मतलब आप गाड़ी ले आएँ तो गाड़ी आपकी A1 होके जाएगी। किसी भी बाइक ले आए हो जाएगी, चाहे वो लेथ मशीन का काम हो, वेल्डिंग का हो, डेंटर पेंटर का हो, ब्रेक शू का हो, जंप वगैरह का हो, ओवरऑल सर ओवरऑल वगैरह बड़ी मार्केट है।
ईद की वजह से आजकल ये ईद की छुट्टियाँ हैं, इस वजह से ये शॉप वगैरह ज़्यादातर बंद हैं। सभी बंदे हम तो ये 1-2 दिन के बाद मतलब वो अपनी नॉर्मल रूटीन में आ जाएंगे सारे। इंशाल्लाह। दुकान की टाइमिंग क्या होती है सर? सुबह 10 से रात 10 बजे। सुबह 10 से रात 10 बजे तक। कोई ऑफ वगैरह भी होती है सर इसमें, फ्राइडे या वैसे संडे वगैरह? नमाज के लिए बंद होती है जी बस, जी, उसके अलावा वक्फा होता है मतलब नमाज वगैरह का, ठीक है। बाकी ये शॉप रूटीन में खुली रहती है। खुली रहती है। जी तो व्यूअर्स, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। खुदा हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम सर। सर आपका नाम? मोहम्मद नज़ीर अहमद। सर आप दुकान का नाम और मुकम्मल एड्रेस यहाँ का बता दीजिएगा व्यूअर्स को। अहमद नज़ीर ऑटोज़ वाटर पंप। आपके पास स्पेयर पार्ट्स के हवाले से क्या क्या कौन कौन से पार्ट्स होते हैं? हमारे पास क्रोनिक फान के होते हैं, होंडा के 70 के। ठीक है, तो कुछ रेट्स वगैरह इनके बताएंगे? ये ऑयल्स वगैरह भी आपके पास मौजूद हैं? आयल है 850 रुपये का जी जी। और 70 का 70 का 550 और 125 850 850 का। ये शेल का है? जी। शेल का भी है, होंडा का भी है, एवोलिन का भी है। एवोलिन का भी है। इसके अलावा स्पेयर पार्ट्स वगैरह हैं, तो स्पेयर पार्ट्स ये बैटरी वगैरह रखी हुई है पीछे बैकअप पे? बैटरी 1000 रुपये की है, 70 की है इसकी। 70 की 1000 रुपये की है और 125 की भी है इसमें? एक ही साइज़ होता है। एक ही साइज़ दोनों का? जी। ठीक है। इसके अलावा ये चैंस पॉकेट वगैरह रखे हुए हैं पीछे? चैन पॉकेट मुख्तलिफ रेट है, 1200 का भी है, 1500 का भी है, 2200 का भी है। अच्छा, ये इंडिकेटर वगैरह ऊपर रखे हुए हैं? इंडिकेटर LED का लेंगे। LED वाले कितने का सेट है ये? 850 रुपये का 4। 850 रुपये। ये सिलेंसर पट्टी है, सिलेंसर वगैरह है? ये 550 रुपये की है। सिलेंसर पट्टी है 125 की है? 125। 125 की है। इसके अलावा ये हेडलाइट्स वगैरह, ये लाइट्स वगैरह रखी हैं? मुख्तलिफ रेट होते हैं इनके, 500, 700, 800, 1100, 1500। दुकान की टाइमिंग क्या होती है सर नॉर्मल रूटीन में आम दिनों में? अभी तो ईद की वजह से छुट्टियां हैं। 9 बजे से रात 9 बजे तक। 9 बजे से सुबह 9 बजे से रात 9 बजे तक होती है। ठीक है सर, अपना सर मोबाइल नंबर शेयर कर दीजिएगा। 0301 जी जी 7643 जी जी 140। ठीक है। इसके अलावा सर आपके पास हेड सिलेंडर वगैरह का भी सामान होता है? जी। उनके क्या रेट्स हैं सर, कुछ बताएंगे? 1700 का सिलेंडर होता है। जी जी। हेड जो है ना तकरीबन 4200 रुपये का। ब्रेक शू? ब्रेक तो 150 से स्टार्ट होते हैं, 150, 120, 250, 300। क्लच प्लेट्स वगैरह? क्या 300 रुपये का सेट होता है। अच्छा, और इसके अलावा हेड वगैरह? हेड का 4400 रुपये है। गेयर ट्रांसमिशन है 70 की, उसके क्या रेट्स हैं? 1800। 1800 रुपये। और ये सेंटर पल्ला होता है, सेंटर पल्ला है, मेन पल्ला है या साइड कवर वगैरह होते हैं? साइड कवर नहीं होते हैं हमारे पास। साइड्स कवर नहीं होते आपके पास। तो इसके अलावा पिस्टन वगैरह जो है? पिस्टन 650 रुपये का। 650 रुपये 70 का है। इसके अलावा मोटरसाइकिल में मार्केट है, तो इसमें यहाँ पर क्या क्या काम होते हैं? यहाँ पर पूरी बाइक का काम होता है। पूरी बाइक का काम होता है, मतलब लेस मशीन का काम करवाना हो तो यहाँ पर इंजीनियरिंग वर्क्स भी है? पूरी मार्केट है, हर चीज़ पूरी मार्केट है। वेल्डिंग वगैरह काम हो, डेंटर पेंटर का हो तो वो भी हो जाता है। इसके अलावा अगर होंडा की मतलब पार्ट्स वगैरह चाहिए हो तो वो भी यहाँ पर शॉप्स वगैरह है? KPL ऑटोज़ है, रिजवान ऑटोज़ है? वो सामान मिल जाता है, होंडा का सामान भी में। ठीक है जी। तो व्यूअर्स, ये मास्टर ऑटोज़ है। मास्टर ऑटोज़ के बंद है ईद की वजह से। इसके बराबर में शालीमार ऑटोज़ है। शालीमार ऑटोज़ ये भी बंद है ईद की वजह से। इसके अलावा ये इसके बराबर में ही है अब्दुल रज़ाक ऑटोज़। अब्दुल रज़ाक ऑटोज़ ये भी बंद है। इसके बराबर में है ये न्यू ताइवान ऑटोज़ एंड स्पेयर पार्ट्स। ये भी बंद है। इसके बराबर में है ये कैसर ऑटोज़। जी तो व्यूअर्स, ये भी बंद है। इसके बराबर में है ये बरकत ऑटोज़, ये भी बंद है। इसके बराबर में है ये अल रहमान ऑटोज़ बाइक सर्विस सेंटर, ये भी आज ईद की वजह से बंद है। ईद के 2-3 दिन ये बंद होगी। इसके अलावा जैसे ही ईद के दिन ये ख़त्म हो जाएंगे तो फिर ये रूटीन में खुलना शुरू हो जाएंगे। इसके बराबर में है ये एजाज ऑटोज़, ये भी बंद है। इसके बिल्कुल सामने है ये सिंध ऑटोज़ है। सिंध ऑटोज़
बाइक स्पेयर पार्ट्स के हवाले से यहाँ पर भी पूरे पार्ट्स मिल जाते हैं। इसके अलावा यहाँ पर ये अतलस होंडा KPL ऑटोज़ है। KPL ऑटोज़ यहाँ पर होंडा के स्पेयर पार्ट्स मौजूद होते हैं। ये होंडा के ऑथराइज्ड डीलर हैं और यहाँ पर होलसेल पे ये होंडा के आपका पूरा सामान मिल जाएगा, 70 का, 125 का, 100 का, और इसके अलावा भी बाकी गाड़ियों के भी स्पेयर पार्ट्स इनके पास मौजूद होते हैं। इस पे बिल्कुल सामने ये मोहसिन ऑटोज़ है। मोहसिन ऑटोज़ भी बंद पड़ी हुई है। जी तो व्यूअर्स, यहाँ पर ये लेथ मशीन का काम होता है। कराची ऑटोज़ एंड इंजीनियरिंग वर्क्स है, यहाँ पर लेथ मशीन का काम होता है। ये इनका मोबाइल नंबर है, आप इनसे मोबाइल से भी रब्ता कर सकते हैं। ईद के दिनों में ये शॉप्स बंद हैं, नॉर्मल रूटीन में ये खुली होती हैं। जी तो व्यूअर्स, ये वहाब ऑटोज़ है। यहाँ पर व्हील थ्रो वगैरह होते हैं और निकल एंड क्रोम वगैरह होता है। शॉप ईद की वजह से बंद है। जी तो व्यूअर्स, यहाँ पर ये इसके बराबर में ही है अब्दुल वहाब खान ऑटोज़। ये भी स्पेयर पार्ट्स की शॉप है सर, स्पेयर पार्ट्स के मिल जाते हैं। इसके अलावा ये तैयब ऑयल ट्रेडर्स, ये ऑयल की शॉप है, फ़िलहाल बंद पड़ी है। ये उमर ऑयल वाले हैं, उमर ऑयल एंड लुब्रिकेंट, मोबाइल नंबर है। ये शॉप भी आज क्लोज़ है। जी तो व्यूअर, ये मशहूर ज़माना खालिद डेंटर सखर वाले हैं और ये इनका मोबाइल नंबर है। ये आमिर ऑटोज़ है, इसके बराबर में ये साजिद रहमान मोबाइल नंबर, आमिर सोहेल मोबाइल नंबर इस पर लिखा हुआ है। ये भी ऑटोज़ ईद की वजह से बंद है, आम रूटीन में खुली होती है। इसके बराबर में एक और शॉप है अलराफे ट्रेडर्स, यहाँ भी स्पेयर पार्ट्स होते हैं। ये शॉप भी ईद की वजह से बंद है। ये मोबाइल नंबर है, रब्ता करना चाहें तो। जी तो व्यूअर्स, ये खान ऑटोज़ खालिद डेंटर सखर वाले, टैंकी वगैरह का काम हो, साइड कवर का हो, कोई एक्सीडेंट केस हो गाड़ी का, तो वो ये रिपेयर करते हैं। जी तो व्यूअर्स, ये भी एक इंजीनियरिंग शॉप है। इसमें भी हेड, सिलेंडर, वेट, बुश वगैरह का काम तसल्ली बख्श किया जाता है। शॉप जो है वो ईद की वजह से 2 दिन बंद है। ये इनका मोबाइल नंबर है और ये R810 शॉप नंबर 1 ब्लॉक 14 फेडरल बी एरिया वाटर पंप। और ये ऊपर मोबाइल नंबर है, इंजीनियरिंग वर्क्स का ये मोबाइल नंबर है। रब्ता करना चाहें तो रब्ता करके भी आप आ सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, इस वक्त मैं मौजूद हूँ वाटर पंप मोटरसाइकिल मार्केट। और ये मोटरसाइकिल मार्केट में मेन चौक है। ये फेडरल बी एरिया ब्लॉक 14 वाटर पंप चुरंगी के पास है। PSO पंप वाली गली में है। छुट्टी का दिन है, ईद की छुट्टियां हैं, तो इसकी वजह से जो है ना मार्केट बंद है। और ये जो मेन चौक है, इस मेन चौक पे ये इमरान लस्सी वाला है, इमरान मिल्क कॉर्नर है। इमरान मिल्क कॉर्नर ये मशहूर जगह है। जब भी आप आएँ मोटरसाइकिल का काम करवाने के लिए तो यहाँ से लस्सी ज़रूर पिएँ, बहुत ही अच्छी क्वालिटी की लस्सी होती है। और इसी के बराबर सामने जो है ना वो इमरान काठियावाड़ी छोले वाला है। ये काठियावाड़ी छोले हैं। जब भी आप यहाँ पर आएँ मोटरसाइकिल का काम कराने के लिए तो काठियावाड़ी छोले और ये इमरान लस्सी हाउस, यहाँ से लस्सी वगैरह ज़रूर पिएँ। और इसके अलावा यहाँ पर CD 70, 100, 125 और A to Z जितनी भी मोटरसाइकिलें हैं इन सब का काम तसल्ली बख्श किया जाता है। ईद के दिन है, ईद के दिन में मार्केट जो है वो बंद है। ईद के 2 दिन बंद रहेगी
जुम्मे वाले दिन ये मार्केट पूरी ओपन थी और इसके बाद ये जो है 2 दिन बंद है। 2 दिन के बाद फिर पीर से और पीर या मंगल से ये दोबारा खुल जाएगी। और इन छुट्टियों में अगर आप काम करवाना चाहें तो आप यहाँ पर आ सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, इस वक्त मैं मौजूद हूँ वाटर पंप मोटरसाइकिल मार्केट ब्लॉक 14 FB एरिया। और ये मास्टर ट्रेडर्स है, मास्टर ऑटोज़ है। मास्टर ऑटोज़ ईद की वजह से ये बंद है। और ये इमरान लस्सी वाला है, मिल्क कॉर्नर है, मुहाफ़िज़ हेलमेट है, उसके बराबर में काठियावाड़ी छोले है। उसी लाइन में ये आगे मास्टर ऑटोज़ है। मास्टर ऑटोज़ के बिल्कुल सामने जो है वो तवक्कल ऑटोज़ है। मास्टर ऑटोज़ के बिल्कुल सामने जो है ये तवक्कल ऑटोज़ है। ये भी ईद की वजह से बंद है। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, इस वक्त मैं मौजूद हूँ वाटर पंप मोटरसाइकिल मार्केट में। और ये मेन वाटर पंप चुरंगी पे है, साथ में PSO का पंप है। PSO के पंप के साथ ये एक स्क्वायर है और यहाँ पर ये मोटरसाइकिल की शॉप्स हैं, पूरी मार्केट है। और यहाँ पर इमरान लस्सी वाला है। इमरान लस्सी वाले के सामने बिल्कुल काठियावाड़ी छोले वाला है और उसी चौक के बराबर वाले चौक में ये पूरी मोटरसाइकिल मार्केट है। ईद की वजह से ये शॉप बंद है। ईद के ये 2-3 दिन बंद रहेगी। जैसे ही ये ईद के दिन ख़त्म हो जाएंगे तो फिर ये नॉर्मल रूटीन में ओपन होगी। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, इस वक्त मैं मौजूद हूँ वाटर पंप मोटरसाइकिल मार्केट में। और ये सिंध ऑटोज़ है। सिंध ऑटोज़ के बराबर में है ये KPL होंडा का ऑथराइज़ डीलर है। KPL ऑटोज़ है। KPL ऑटोज़ के बराबर में है ये मुबीन ऑटोज़ है। मुबीन ऑटोज़ के बराबर में रिजवान ऑटोज़ है। और रिजवान ऑटोज़ के बराबर में ये तवक्कल ऑटोज़ है। जी तो व्यूवर्स, ये शॉप्स जो हैं वो ईद की छुट्टियों की वजह से बंद हैं। जैसे ही ईद की छुट्टियां ख़त्म होंगी तो ये शॉप्स रूटीन में खुली होंगी। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, इस वक्त मैं मौजूद हूँ KPL ऑटोज़ वाटर पंप मोटरसाइकिल मार्केट। और ये KPL ऑटोज़ है, होंडा का ऑथराइज़ डीलर है। और यहाँ पर होंडा के तमाम स्पेयर पार्ट्स होलसेल रेट पे दस्तियाब हैं। और इसके अलावा यहाँ पर सिंध ऑटोज़ है। सिंध ऑटोज़ के बराबर में ये रिजवान ऑटोज़ है। रिजवान ऑटोज़ के बराबर में ये तवक्कल ऑटोज़ है। और तवक्कल ऑटोज़ के बिल्कुल सामने है ये मास्टर ऑटोज़ है। मास्टर ऑटोज़ के बराबर में शालीमार ऑटोज़ है। शालीमार ऑटोज़ के बराबर में ये अब्दुल रज़ाक ऑटोज़ है। और अब्दुल रज़ाक ऑटोज़ के बराबर में न्यू तैवान ऑटोज़ एंड स्पेयर पार्ट्स है। इसके बराबर में ये कैसर ऑटोज़ है। कैसर ऑटोज़ के बराबर में ये बरकत ऑटोज़ है। बरकत ऑटोज़ के बराबर में ये रहमान ऑटोज़ है। रहमान ऑटोज़ के बराबर में ये इजाज़ ऑटोज़ है। इजाज़ ऑटोज़ के बराबर में ये ज़ैन ऑटोज़ है। यहाँ पर भी होंडा की गाड़ियों का काम तसल्ली बख्श किया जाता है। ज़ैन ऑटोज़ है। ज़ैन ऑटोज़ के बराबर में ही ये है उस्मान ऑटोज़। उस्मान ऑटोज़ है। उस्मान ऑटोज़ इसके बराबर में ये HM ऑटोज़ है। HM ऑटोज़ के बराबर में ही ये KPL ऑटोज़ जो है होंडा का ऑथराइज़ डीलर है। तो इनके बराबर में ये सामने जो है ये होंडा ऑटो लाइफ है, सर्विस स्टेशन है। यहाँ पर तमाम काम जो है वो तसल्ली बख्श किया जाता है। जी तो व्यूवर्स, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। खुदा हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, इस वक्त मैं मौजूद हूँ वाटर पंप मोटरसाइकिल मार्केट। ये फिडलबी एरिया ब्लॉक 14। ये फिडलबी एरिया ब्लॉक 14 फ्रीद स्क्वायर है। फ्रीद स्क्वायर ब्लॉक 14 फिडलबी एरिया वाटर पंप। और इस स्क्वायर के एक जानिब जो है वो PSO का पंप है। पंप के बराबर में पूरी मार्केट है मोटरसाइकिल की। इसकी दूसरी जानिब भी मोटरसाइकिल की शॉप्स वगैरह हैं, पूरी मार्केट है। हम उसके दूसरी शॉप में दूसरी तरफ खड़े हुए हैं, बैकअप पे खड़े हुए हैं। और इसके अलावा एक तरफ मेन रोड है। ये यहाँ पर ये वाटर पंप का मेन रोड है। सामने जो है वो UBL बैंक है।
यूपीएल बैंक वाली ये गली है, यूपीएल बैंक वाली गली है और यहाँ से हम स्टार्ट लेते हैं। ये यूपीएल बैंक वाली गली है और यहाँ पर ये बैक डोर है फ्रीज स्क्वायर का ये बैक डोर है, ब्लॉक 14 फेडरल बी एरिया। इसके बराबर में ये है शकूर ऑटोज़ ईद की वजह से आज बंद है। ईद की वजह से ये ईद की छुट्टियां हैं, ईद की छुट्टियों में बंद है। ये शकूर ऑटोज़ है, ये आप देख सकते हैं कि बंद है। शकूर ऑटोज़ के बराबर में ये बसरा ऑटोज़ है। ये बसरा ऑटोज़ भी जो है वो ईद की वजह से बंद है। ये शकूर ऑटोज़ है, इसके बराबर में ये बसरा ऑटोज़ है। बसरा ऑटोज़ के बिल्कुल सामने जो है ये साबरी ऑटोज़ है। साबरी ऑटोज़ के बराबर में भी स्पेयर पार्ट्स की दुकान है और उसके बराबर में ज़हीर ऑटोज़ है। ज़हीर ऑटोज़ के बराबर में तवक्कल ऑटोज़ है। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, ये यूबीएल वाली गली है और ये वाटर पम्प मोटरसाइकिल मार्केट फेडरल बी एरिया ब्लॉक 14 फ्रीज स्क्वायर इसका बिल्कुल बैकअप है। और वहाँ यहाँ पर यह है आदिल ऑटोज़ है। आदिल ऑटोज़ के बराबर में है ये इमरान ऑटोज़ है। आदिल ऑटोज़ भी ईद की वजह से, ईद की छुट्टियों की वजह से ये बंद है। जैसे ही ईद की छुट्टियां ख़त्म होंगी तो ये शॉप ओपन हो जाएगी, पूरी मार्केट बल्कि ओपन हो जाएगी। और अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, इस वक्त मैं मौजूद हूँ वाटर पम्प मोटरसाइकिल मार्केट ब्लॉक 14 फेडरल बी एरिया। ये फ्रीज स्क्वायर है। फ्रीज स्क्वायर के बिल्कुल बैकअप पे जो है वो ये मास्टर ऑटोज़ है। मास्टर ऑटोज़ है और मास्टर ऑटोज़ के बिल्कुल सामने कॉर्नर पर है तवक्कल ऑटोज़ है। तवक्कल ऑटोज़ के बिल्कुल बराबर में जो है वो रिजवान ऑटोज़ है, होंडा का ऑथराइज़ डीलर है। इसके बराबर में केपीएल ऑटोज़ भी है, वो भी होंडा के ऑथराइज़ डीलर है। इसके अलावा सिंध ऑटोज़ है। इसके अलावा यहाँ पर होंडा का ऑटो लाइफ सर्विस स्टेशन भी है और इसके बराबर में ये ज़हीर ऑटोज़ है। ज़हीर ऑटोज़ के बराबर में ये साबरी ऑटोज़ है। जी तो वीवर्स, ये ईद की वजह से, ईद की छुट्टियां हैं जिसकी वजह से ये शॉप्स वगैरह ये मार्केट बंद है। जैसे ही ये ईद की छुट्टियां ख़त्म हो जाती हैं, ये दो दिन के बाद ये तीसरे दिन जो है मार्केट रूटीन के मुताबिक खुलना शुरू हो जाएगी। और इन छुट्टियों में भी आप मोटरसाइकिल का काम करवाना चाहें तो सर्दी बख्श काम करवा सकते हैं। इसी लाइन में जहाँ ये मास्टर ऑटोज़ है, मास्टर ऑटोज़ वाली लाइन में आगे काठियावाड़ी छोले वाला है, यहाँ छोले खाना मत भूलें। और इसके बिल्कुल सामने जो है वो इमरान लस्सी वाला है। इमरान लस्सी वाले से भी लस्सी पीना मत भूलें। और उसके बराबर में मुहाफ़िज़ हेलमेट है। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, इस वक्त मैं मौजूद हूँ ब्लॉक 14 फेडरल बी एरिया फ्रीज स्क्वायर जो है वो उसके साथ पीएसओ का पंप है। पीएसओ के पंप के साथ ये पूरी मोटरसाइकिल की मार्केट है। और उसी लाइन में आगे आएँ तो ये चौक है। इस चौक में ये इमरान लस्सी वाला है। इमरान लस्सी वाले के बराबर में ये मुहाफ़िज़ हेलमेट है। जी तो वीवर्स, पिछली वीडियोस में आपने कहा था कि इनका नंबर नहीं मिल रहा है। ये इनकी शॉप्स है और ये शॉप्स में इनके ये मोबाइल नंबर PTCL भी है और मोबाइल नंबर भी है। शॉप जो है वो ईद की छुट्टियों की वजह से बंद है। जैसे ही ईद की छुट्टियां ख़त्म होती हैं, ये 2 दिन के बाद जो है ईद की छुट्टियाँ ख़त्म हो जाएंगी और उसके बाद ये शॉप रूटीन में ओपन होगी। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, इस वक्त मैं मौजूद हूँ वाटर पम्प मोटरसाइकिल मार्केट में। और ये मोटरसाइकिल मार्केट PSO का पंप है। PSO के पंप वाली गली में फ्रीज स्क्वायर है। फ्रीज स्क्वायर के लाइन में पूरी मोटरसाइकिल मार्केट है। और उस मार्केट में ये सेंटर में जो है ये मार्केट का ये सेंटर है, चौक है। और चौक में यहाँ पर ये इमरान मिल्क कॉर्नर है। इमरान लस्सी वाला मशहूर लस्सी वाला है ये मोटरसाइकिल मार्केट में। जब भी आएँ मोटरसाइकिल का काम करवाने के लिए तो यहाँ पर लस्सी ज़रूर पिएँ, इनकी लस्सी बहुत मशहूर है। इसके अलावा यहाँ पर काठियावाड़ी छोले हैं, वाटर पम्प के मशहूर काठियावाड़ी छोले हैं। यहाँ पर आप छोले खाना मत भूलें, ये भी क्वालिटी वाइज हैं। इसके अलावा यहाँ पर ये ताहिर ऑटोज़ है। ताहिर ऑटोज़ के बराबर में मुनीब ऑटोज़ है। मुनीब ऑटोज़ के बराबर में डिलक्स ऑटोज़ है। ईद की वजह से ये शॉप्स बंद हैं। जैसे ये ईद के 2 दिन ख़त्म होंगे, तीसरे दिन इंशाल्लाह मार्केट रूटीन में खुलना शुरू हो जाएगी। जी तो वीवर्स, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। खुदा हाफ़िज़, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। खुदा हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, इस वक्त मैं मौजूद हूँ वाटर पम्प मोटरसाइकिल मार्केट काठियावाड़ी छोले में।
काठियावाड़ी छोले वाला है और यहाँ मशहूर छोले हैं। इसके अलावा मोटरसाइकिल स्पेयर पार्ट्स की बहुत सारी शॉप्स हैं, इंजीनियरिंग वर्क के हवाले से, इसके अलावा जंप के हवाले से, जंप रिपेयरिंग के हवाले से, वेल्डिंग के हवाले से, डेंटर पेंटर के हवाले से। और मैं आपको वन बाय वन इन पूरी मार्केट का रिव्यू करवाऊँगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। और ये अब्दुर्रहमान ऑटोज़ है। अब्दुर्रहमान ऑटोज़ में स्पेयर पार्ट्स होते हैं। जी तो व्यूअर्स, ये वली ऑटोज़ है। वली ऑटोज़, इसके बराबर में है ये कतर ऑटोज़ है। अब्दुर्रहमान ऑटोज़ है। अब्दुर्रहमान ऑटोज़। जी तो व्यूअर्स, ये अली ब्रेक शू वाला है। 160 रुपये में 3 माह की गारंटी है। ब्रेक शू आप चेंज करवा सकते हैं, तसल्ली बख्श चेंज करवा सकते हैं। जी तो व्यूअर्स, इसी लाइन में ये यहाँ पर है जमील ऑटोज़ है। जमील जंप मेकर है। साजिद डेंटर एंड सिलेंसर वर्कर्स है। मार्केट जो है वो ईद की छुट्टियों की वजह से शॉप्स वगैरह ये बंद हैं। जैसे ही ये छुट्टियां ख़त्म होंगी तो ये रूटीन में खुलना शुरू हो जाएंगी, ओपन होगी। इसके अलावा ये बराबर में भी है मोहम्मदी जंप मेकर है। मोहम्मदी जंप मेकर है, यहाँ पर भी जंप का काम तसल्ली बख्श किया जाता है। जंप का हो गया, ब्रेक शू का हो गया। इसके अलावा भी स्पेयर पार्ट्स का काम किया जाता है। जी तो व्यूअर्स, इसके बराबर में ये तौफीक ऑटोज़ है। शॉप नंबर 7 न्यू सलीमाबाद वाटर पंप ब्लॉक 14 FB एरिया। यहाँ पर भी जंप का काम किया जाता है। जंप का, ब्रेक शू का, रिपेयरिंग वगैरह का काम किया होता है। ये भी ईद की वजह से, ईद की छुट्टियों की वजह से बंद है। जैसे ही ईद की छुट्टियाँ ख़त्म होंगी तो ये शॉप खुलना शुरू हो जाएंगी। इसके अलावा ये बराबर में है, ये भी ऑटोज़ है। ये भी ऑटोज़ बंद पड़ी हुई है। यहाँ पे भी स्पेयर पार्ट्स होते हैं। इसके अलावा यहाँ पर बराबर में ये सुल्तान कुरम वाला है। जी तो व्यूअर्स, अपनी गाड़ी को कुरम करवाना हो, जंप को, हैंडल को, इंजन को, व्हील्स वगैरह को कुरम करवाना हो तो ये सुल्तान कुरम वाला है। इनका मोबाइल नंबर भी यहाँ पर शो हो रहा है। ये आप इनका मोबाइल नंबर है, आप रब्ता कर सकते हैं। आप आने से पहले फ़ोन भी कर सकते हैं। ये सुल्तान कुरम वाला है। ये वाटर पम्प मोटरसाइकिल मार्केट है और यहाँ पर ये सुल्तान कुरम वाला है। इसके अलावा ये बराबर में अब्दुल सत्तार ऑटोज़ एंड इंजीनियरिंग वर्क्स है। अब्दुल सत्तार ऑटोज़ एंड इंजीनियरिंग वर्क्स, यहाँ पर भी लेथ मशीन का काम होता है। ड्रम का हो गया और हब का हो गया, और जितने भी काम है लेथ मशीन के हवाले से वो यहाँ पर तसल्ली बख्श किए जाते हैं। इसके अलावा बराबर में है ये ज़हीर ऑटोज़ है। और इसके अलावा बराबर में ये अब्दुर्रहमान जंप मेकर है। ये भी शॉप है। ये भी शॉप जो है वो बंद पड़ी हुई है। इसके बिल्कुल सामने जो है वो बेस्ट ट्रेडर्स है। बेस्ट ट्रेडर्स है वो शॉप भी। मार्केट पूरी ज़्यादातर बंद पड़ी हुई है। ये अकबर ऑटोज़ है। इसके बराबर में, अकबर ऑटोज़ के बराबर में रेडिएटर एंड बैटरी वाला है। और इसके बराबर में अली ऑटोज़ है। अली ऑटोज़ के बराबर में जो है वो मूसा ऑटोज़ है। मूसा ऑटोज़ है। और इसी में आगे ये दाता ऑटोज़ है। दाता ऑटोज़ भी एक बड़ी ऑटोज़ है। यहाँ पर भी दाता जंप और ब्रेक शू है। जी तो व्यूअर्स, ये वाटर पंप के मनाज़िर हैं। मोटरसाइकिल मार्केट है। मोटरसाइकिल मार्केट में बहुत कम शॉप्स हैं, जो 1-2 शॉप्स हैं जो खुली हुई हैं। PSO का पंप है। PSO के पंप के साथ सर्विस स्टेशन भी है। सर्विस स्टेशन है और साथ में पंचर वाली शॉप भी है। तो जी तो व्यूअर्स, आप इस मार्केट में आएंगे तो आपकी गाड़ी का तसल्ली बख्श काम होगा हर लिहाज से, चाहे वो स्पेयर पार्ट्स के हवाले से हो, चाहे वो लेथ मशीन का हो, चाहे वो डेंटर पेंटर का हो, ब्रेक शू का हो, इंजन का हो, 1 to 5 हो, 70 हो, 100 हो, जितनी भी मोटरसाइकिलें हैं उन सब का काम, YBR हो, सबका काम तसल्ली बख्श किया जाता है। और एक ऑटोज़ में अगर स्पेयर पार्ट्स नहीं मिलते हैं तो वो आपको दूसरी ऑटोज़ का नाम बता देंगे। मार्केट के अंदर ऐसी तमाम शॉप्स मौजूद हैं जिसमें तमाम स्पेयर पार्ट्स मिल जाएंगे आपको बआसानी। और एंटरटेनमेंट के लिए यहाँ पर है इमरान लस्सी वाला है। इमरान लस्सी वाले से आप लस्सी पिएँ। और उसके बिल्कुल सामने है काठियावाड़ी छोले हैं। अगर आप काठियावाड़ी छोले खाना चाहें, रमज़ान ख़त्म हो चुका है तो आप काठियावाड़ी छोले भी खा सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, इस वक्त मैं मौजूद हूँ वाटर पम्प मोटरसाइकिल मार्केट ब्लॉक 14 FB एरिया।
और ये PSO का पंप है। PSO के पंप के साथ जो है वो सर्विस स्टेशन है और साथ में ये पूरी मोटरसाइकिल मार्केट है। आमने सामने जो है वो बहुत सारी शॉप्स वगैरह हैं और इसके बिल्कुल ये सेंटर में जो चौक है, इस चौक में इमरान लस्सी वाला बहुत मशहूर है। और इसके बराबर में बिल्कुल सामने जो है वो काठेवाड़ी छोले वाला भी है। आज आप आएँ मोटरसाइकिल काम करवाने तो काठेवाड़ी छोले भी ज़रूर खाएँ। ये तो व्यूअर्स यहाँ पर आते हैं। यहाँ पर ये हसनैन व्हील थ्रू वाला है। आप मोटरसाइकिल के व्हील थ्रू करवाना चाहें तो यहाँ पर ये इनका मोबाइल नंबर भी है। शॉप जो है वो ईद की छुट्टी की वजह से बंद है। ये हसनैन व्हील थ्रू वाला है। हसनैन व्हील थ्रू वाला है, मोबाइल नंबर मेंशन हो रहा है, आप मोबाइल से भी रब्ता कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर ये फुरकान है, फुरकान का भी नंबर दिया हुआ है। इसके अलावा ये सलमान है, सलमान का भी नंबर दिया हुआ है। जी तो वीवर इसके बराबर में ये बहुत बड़ी शॉप है, दाता जंप मेकर की है। ये दाता जंप मेकर की शॉप है। दाता जंप मेकर एंड ब्रेक शू। तीन शटर हैं। ये बहुत बड़ी शॉप है दाता ऑटोज़। दाता ऑटोज़ शॉप जो है वो ईद की छुट्टियों की वजह से बंद है। जैसे ही ईद की छुट्टियां ख़त्म होंगी तो ये 2 दिन बाद जो है वो तीसरे दिन आप काम करवा सकते हैं। ये तो व्यूअर्स ये दाता ऑटोज़ है। दाता ऑटोज़ के बराबर में है ये बेस्ट ट्रेडर्स है। बेस्ट ट्रेडर्स है। यहाँ पर भी बाइक के स्पेयर पार्ट्स वगैरह मिल जाते हैं। ये बेस्ट ट्रेडर्स है। बेस्ट ट्रेडर्स के बराबर में ये फरहान ऑटोज़ है। बेस्ट ट्रेडर्स के बराबर में ये फरहान ऑटोज़ है। फरहान ऑटोज़ बेस्ट ट्रेडर्स के बराबर में ये फरहान ऑटोज़ है। और ये इनका मोबाइल नंबर है। और इसके अलावा पर ये यहाँ पर भी मोबाइल नंबर मेंशन हुआ है। जी तो वीवर इसके बराबर में भी ये ऑटोज़ है। ये नूर ऑटोज़ है। नूर ऑटोज़ के बराबर में ये होंडा की ऑटोज़ है। होंडा ये अलरियाज ऑटोज़ है। अलरियाज ऑटोज़ है। वसीम ऑटोज़ है। इसके अलावा इसके बराबर में है ये अकबर ऑटोज़ है। तो जितनी भी ऑटोज़ है ये ईद की वजह से बंद हैं। जैसे ईद ख़त्म होगी तो ये रूटीन में खुलना शुरू हो जाएंगी। इसके बराबर में अकबर ऑटोज़ के बराबर में ये है A1 ऑटोज़ है। अकबर ऑटोज़ के बराबर में ये A1 ऑटोज़ है। A1 ऑटोज़ के बराबर में ये अली ऑटोज़ है। अली ऑटोज़ है। और अली ऑटोज़ के बराबर में भी एक और शॉप है। ये तो वीवर ये सारी शॉप्स जो हैं ये पूरी मार्केट जो है वो ईद की वजह से बंद है। ये 2 दिन बंद रहेगी, तीसरे दिन रूटीन के मुताबिक खुलना शुरू हो जाएंगी। जी तो वीवर्स आज मैं आपको वाटर पम्प मोटरसाइकिल मार्केट का कंप्लीट रिव्यू करवाऊंगा। ये राशिद जंप मेकर है। शॉप बंद पड़ी है सर। इसके अलावा ये इरफान ऑटोज़ है। इरफान ऑटोज़ ये शॉप भी बंद पड़ी हुई है। इसके अलावा यहाँ पर ये MM ऑटोज़ है। MM ऑटोज़ है, ये भी बंद पड़ी हुई है। इसके बराबर में ये सलमान ऑटोज़ है। ये सलमान ऑटोज़ भी बंद पड़ी हुई है। इसके बराबर में ये इरफान ऑटोज़ है। इरफान ऑटोज़ भी बंद पड़ी हुई है। जी तो व्यूअर्स ये सादात ऑटोज़ है। अल सादात ऑटोज़ ये भी बंद पड़ी हुई है। इसके अलावा ये दाता इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल है। ये भी बंद पड़ी हुई है।